नमस्कार दोस्तों मैं निखद बोल्ड स्काई में आपका स्वागत है नमक हमारे खानपान का एक अभिन इस्सा है नमक के बिना किसी भी भोजन का स्वाथ अधूरा है लेकिन बाजार में मिलने वाला सफेद नमक सेहत के लिए स्वास्त नहीं माना जाता है लेकिन नमक के अन्य प्रकार जैसे सेंधा नमक, काला नमक, गुलाबी नमक आदी का सेवन स्वास्त के लिए बहुत फाइदेवन माना जाता है सेंधा नमक जिसे रॉक सॉल्ड भी कहा जाता है कई स्वास्त लाभों से भरपूर होता है हम मेंसे ज्यातातर लोग सेंधा नमक का सेवन सेहत को मिलने वाले फायदों के बारे में बहुत अच्छी तरह जानते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं सिर्फ भोजन में ही नहीं बलकि सेंधा नमक का पानी में मिला कर पीना भी बहुत फायदे मद होता है जी हाँ, आपने बिल्कुल सही पड़ा, सेंधा नमक का पानी पीने से सेहत को क्या फाइदे मिलते हैं? सेंधा नमक का पानी पीने के फाइदे शरीर को मिलता है जरूरी पोशन साधारन सफेद नमक की तुल्ला में सेंधा नमक में पोशक तत्वों की मात्रा अधिक होती है आयरन, जिंक जैसे मिनरल्स मौजूद होते हैं जिससे यह शरीर को जरूरी पोशन परदान करने के साथ ही कई रोगों के जोखिम से बचाता है पाचन बनाए मच्जबूत अगर आप सुभा के समय सेंधा नमक के पानी का सेवन करते हैं तो इससे पाचन संबंधी समस्यां दूर होती हैं और पाचन मजबूत होता है ये पेट में कब्स, गैस, अपच, बलोटिंग, उल्टी, दस्थ और पेट दर जैसी समस्यां से भी आपको बचाता है गले में खराश गले में खराश की समस्या से छुटकारा पाने के लिए आप गुनगुने पानी में सेंधा नमक मिलाकर इसका सेवन कर सकते हैं ये आपको गले की खराश से जल्द रहत देगा आप चाहे तो इसे पानी से गरारे भी कर सकते हैं शरीर में सोडियम की कमी से बचाता है जिस तरह शरीर में सोडियम का अधिक नुकसान दायक होता है उसी तरह बहुत कम भी होना नुकसान दायक होता है बहुत से लोग हाई सोडियम से बचने के लिए नमक का सेवन बहुत कम कर देते हैं जिससे शरीर में सोडियम की कमी हो जाती है लेकिन अगर आप सेंधा नमक का सेवन करते हैं तो इससे शरीर में सोडियम का लेवल नहीं बढ़ता और शरीर में समानने स्तर बना रहता है तो अचा को रखे हेल्दी सिंधा नमक का पानी पीने से शरीर में हाइडरेशन को बढ़ावा मिलता है साथ ही यह शरीर में जमागंदगी टॉक्सिक्स को बहार निकालने में मदद करता है और शरीर को नैचुरली डिटॉक्स करता है जिससे सीधा असर आपकी तुचा पर देखने को मिलता है इस वीडियो में फिलाल इतना ही वीडियो को लाइक, शेर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा